यदि आप भी खांसी से परेशान हैं, रात भर खांस के परेशान रहते हैं, बिल्कुल भी ठीक नहीं हो रही है, और या फिर आपके घर में बच्चे बड़े बुजुर्ग कोई भी खांसी से परेशान है, चाहे कफ वाली खांसी हो या फिर सूखी खांसी हो, लगातार चल रही भयंकर से भयंकर खांसी को एक दिन में ठीक करने का ताकत रखती है आज का ये घरेलू नुस्खा। पहली खुराक के ही इस्तेमाल से आपको खांसी में राहत नजर आएगी और दूसरी खुराक में पूरी तरह से खांसी को ठीक कर देगी। ये नुस्खा बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत ही चमत्कारी है। बस एक बार बनाइए और एक दिन में ख़त्म करिए अपनी पुरानी से पुरानी खांसी को। हेलो एवरीवन, नूतन वर्ल्ड डीएम के आप सबों का बहुत बहुत स्वागत करती है। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। आज का नुस्खा बहुत पुराना नुस्खा है, दादी नानी का बताया हुआ बहुत ही ज़बरदस्त कारगर नुस्खा है, जिसका पहले बार के इस्तेमाल से ही खांसी को आप आसानी से ठीक कर सकते हैं। चाहे जितनी भी भयंकर से भयंकर खांसी हो, रात भर खांस के आप परेशान हो चुके हैं, या फिर आपके घर में बच्चे बड़े बुजुर्ग किसी को भी खांसी है, ये नुस्खा 2 मिनट में बन के रेडी हो जाती है और आपके घर में रखे हुए इंग्रेडिएंट से ही बन के रेडी हो जाती है। इसमें आपको कहीं भी बाहर जाने की जरूरत भी नहीं पड़ती है। चाहे रात के समय हो, दिन के समय हो, आप कभी भी बना के इसे अपने बड़े बच्चे बुजुर्ग या फिर खुद इसका सेवन कर सकते हैं। और पहले बार के इस्तेमाल से ही आपका खांसी को ये आराम देगा और बस 2 बार के इस्तेमाल से आपकी खांसी हमेशा के लिए ठीक कर सकती है। तो 2 मिनट में बन के रेडी हो जाती है और कहीं आपको बाहर भी जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आसान से इंग्रेडिएंट है, बहुत ही आसानी से आप इसे बना सकते हैं और इसे बच्चे बड़े बुजुर्ग कोई भी पी सकते हैं। जितनी भी पुरानी से पुरानी खांसी हो, बलगम वाली खांसी हो या फिर सूखी खांसी हो, जैसी भी खांसी हो, खांस के यदि आप परेशान हो चुकी हैं तो बस इसका एक बार इस्तेमाल करके देखिए, आपका खांसी 100% ठीक होगा। बनाने के लिए जो चीज़ चाहिए, चलिए आगे हम लोग देख लेते हैं और वीडियो को पूरी तरह से अच्छी से देखिएगा ताकि आपको अच्छी तरह से समझ में आए और सही तरीके से आप इसे बना के रेडी करें और पहले खुराक में ही आपकी खांसी ठीक होगी, ये 100% गारंटी मैं लेती हूँ। तो चलिए जानते हैं कि इसे किस तरह से तैयार करना है। इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने 1 गिलास पानी लिया है एक पैन में। इसे हल्का सा गर्म करने के बाद थोड़ा सा मैंने यहाँ पे अदरक, करीब 1 इंच जितना आपको अदरक इसमें ग्रेट करके डाल देना है। हल्का सा एक उबाल आने के बाद अब मैं यहाँ पे तुलसी के पत्ते यहाँ ऐड करी हूँ, करीब 10-15 पत्ते आप यहाँ ऐड कर दीजिए। देखिए ये तुलसी के पत्तियाँ को ऐड कर दीजिए इसमें। इससे आपको अदरक के भी बहुत सारे फायदे इससे मिलेंगे और तुलसी के पत्ती के भी। अब जो तीसरी चीज़ डालनी है, इसमें काली मिर्च थोड़ा सा आपको कूट के डालना है। करीब 8-10 काली मिर्च को आप इसमें डाल दें। यदि आपको काली मिर्च पसंद नहीं है तो करीब 5-6 काली मिर्च आप इसमें कूट के डाल दें, तो ये आपको बहुत फ़ायदा करेगी। काली मिर्च के भी ज़बरदस्त फ़ायदे होते हैं फ्रेंड, जो मैं बहुत सारी वीडियो में शेयर कर चुकी हूँ। और यहाँ पे अब हल्दी लेना है। हल्दी ज़बरदस्त गुणकारी होती है, बहुत तरह की बीमारियों को ये रोकने का काम करती है। तो ये सभी चीज़ जब तुलसी के पत्ती में मिला करके काढ़ा बनाते हैं तो ये ज़बरदस्त रेमेडी बन के रेडी होती है। और ये रेमेडी जब आप पीते हैं तो आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल रहती है, आपकी हड्डियों से जुड़ी हुई सभी बीमारियां आपकी दूर रहती है। आपको सर्दी खांसी जुकाम बुखार गले की खराश ये सभी से आपको बचा के रखती है। यदि आप बुखार के समय या सर्दी खांसी के समय बस एक बार इस काढ़ा को बना के पीते हैं तो आपका बुखार और सर्दी खांसी एक बार में ही कंट्रोल हो जाती है, फिर दूसरे बार में वो पूरी तरह से ठीक हो जाती है। इतनी ज़बरदस्त रेमेडी होती है फ्रेंड, आपके हड्डियों का दर्द हमेशा के लिए ठीक हो जाता है। यहाँ तक कि अब इसमें आप स्वाद के लिए थोड़ा सा गुड़ ऐड कर सकते हैं। गुड़ भी बहुत ज़बरदस्त पावरफुल चीज़ होती है, ये बहुत गुणकारी होती है। गुड़, चीनी का यूज़ बिल्कुल ना करें फ्रेंड, गुड़ का यूज़ करें काफ़ी है। लेकिन आप यदि डायबिटीज़, किसी को भी डायबिटीज़ पेशेंट को आप ये रेमेडी दे रहे हैं तो आप बिल्कुल भी गुड़ का यूज़ ना करें, किसी भी मीठी चीज़ों का यूज़ ना करें। तो इस तरह से देखिए, ये काढ़ा को अच्छे से लो टू मीडियम फ्लेम में इसे अच्छे से उबाल लीजिए ताकि सभी चीज़ का अर्क इस पानी में आ जाए। और तुलसी के पत्तियां का तो लाखों फायदे हैं फ्रेंड, जितनी इसकी तारीफ की जाए उतनी ही कैंसर से भी बचा। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरह से काढ़ा बन के रेडी हो चुकी है। 5 से 7 मिनट मैंने अच्छे से उबाल लिया, इसे देखिए छान लिया मैंने अच्छे से। अब ये काढ़ा पूरी तरह से रेडी है, आप इसे पी सकते हैं। यदि आप चाहे तो थोड़ा सा इसमें दूध ऐड कर सकते हैं। इस तरह से काढ़ा बन के रेडी हो चुकी है। इसे आपको पूरा एक साथ नहीं पीना है, दिन भर में 3 बार पीना है। इसको 3 भाग में आप बांट दीजिए और इसे दिन भर में 3 बार आप इसे पीजिए। बस इतना सा काढ़ा को आपको दिन भर में 3 बार ही पीना है, ज़्यादा आपको नहीं पीना है। ये देखिए फ्रेंड, इतना ही आपको लेना है एक बार में। तो सुबह दोपहर शाम आप एकदम बूस्ट रहिए।
खाना खाने के आधा घंटे के बाद आपको इसे पीना है। आप इसमें दूध भी ऐड कर सकते हैं, गरम गरम दूध ऐड कीजिएगा, गरम गरम ही चाय के जैसा आपको पीना है। और जब भी आपको खांसी हो आप इसका सेवन कीजिए। आप यदि बिना खांसी का भी आप इसे पिएंगे तो आपकी ये इम्यूनिटी को बूस्ट रखेगी, कभी आपको कोई भी बीमारियां छूने नहीं सकेगी। ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है। और साथ ही आपको जब भी खांसी की प्रॉब्लम हो, बहुत पुरानी से पुरानी खांसी हो, खांसी छूट नहीं रही है, रात भर आप खांस खांस के परेशान हो गए हैं लेकिन आपकी खांसी नहीं ठीक हो रही है, तो बस एक बार इसे आप बनाइए और एक दिन में ही आपकी खांसी को ठीक कर देगी। बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही पावरफुल रेमेडी है। एक बार इसका इस्तेमाल करके देखिए, आपको पहले खुराक में ही राहत महसूस होगी, खांसी हमेशा के लिए ठीक हो जाएगी। और इसे आपको दिन भर में 3 बार, यानी ये 1 कप की जो काढ़ा बन के रेडी हुई है, ये 1 कप के ही काढ़ा को 3 भागों में बांटना है और तीनों टाइम आपको सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम आपको हल्का गर्म कर करके ही पीना है खाना खाने के बाद। तो आप आधा घंटा के बाद, खाना खाने के आधा घंटे के बाद इसे पीजिए और देखिए आपकी पहली खुराक में ही राहत महसूस होगी और एक दिन में पूरी तरह से खांसी को ये निकाल के जड़ से बाहर फेंक देगी। तो आपकी खांसी एक दिन में ही ठीक होने वाली है। तो मुझे विश्वास है आप सबों के लिए वीडियो बहुत फायदेमंद होगी। तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी को इससे फ़ायदा मिले। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन क्लिक कर लें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुँचे। स्टे सेफ एंड स्टे हेल्थी।